नमस्कार दोस्तों, प्रियांशु मेडिकोज यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप मेडिसिन रिलेटिव इन्फॉर्मेशन देखना पसंद करते हैं, मेडिसिन रिलेटिव वीडियो देखना पसंद करते हैं, तो फ्रेंड्स हमारे चैनल प्रियांशु मेडिकोज को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे। फ्रेंड्स, आज जानेंगे प्रोवोकॉफ डीएक्स के बारे में। प्रोवोकॉफ डीएक्स के बारे में संपूर्ण जानकारी बताएंगे। इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या डोज हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और इसे कब तक लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसकी बात की जाए तो 100 ml की ये शीशी आती है, प्लास्टिक की शीशी आती है फ्रेंड्स, और 100 ml की MRP पड़ता है फ्रेंड्स 133 रुपया। ये आपको किसी मेडिकल स्टोर में 100 रुपया में मिल सकता है। फ्रेंड्स, इस कंपनी की बात की जाए तो जगसोनपाल फार्मास्यूटिकल लिमिटेड कंपनी की ये दवा होती है। बहुत ही अच्छे मशहूर कंपनी है ये। जगसोनपाल बहुत अच्छा मशहूर कंपनी है, बहुत अच्छे कफ सिरप ये बनाती है। जगसोनपाल देख रहे हैं आप, जैसा कि इस तरह का लोगो होता है। फ्रेंड्स, इसकी कंपोजिशन की बात की जाए, इनकी कंपोजिशन की बात की जाए फ्रेंड्स, तो डेक्स्ट्रोमेथारोफेन हाइड्रोब्रोमाइड जो है 10 mg मिला होता है, और क्लोरोफेनिमाइन मिलेट जो है 4 mg मिला होता है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे कफ सिरप होता है और ये बहुत फ़ायदेमंद कफ सिरप है। फ्रेंड्स, इसकी बात की जाए, इसके फ़ायदे की बात की जाए तो फ्रेंड्स, सूखी खांसी अगर चलती है तो आपको खास करके ये मैनुअली जो है फ्रेंड्स प्रोवोकॉफ डीएक्स सूखी खांसी के लिए होती है। अगर आपको सूखी खांसी है तो आपको बहुत अच्छा काम करेगा। आपको फ्रेंड्स, अगर आपको सर्दी जुकाम है तो उसमें भी काम करेगा, या कई बार आपको देखा गया है कि एलर्जी के कारण भी आपको खांसी होता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, सर्दी खांसी के अलावा नाक से पानी चलना, या नाक से पानी चलते चलते आँख से आंसू बह जाता है, ज़्यादा खांसी होने से आपको काफ़ी छींक आ जाती है, तो उसमें भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। प्रोवोकॉफ डीएक्स अच्छा काम करता है। फ्रेंड, इसके अलावा कई लोग देखे गए हैं कि ज़्यादातर लोग नौजवान बीड़ी सिगरेट पीते हैं, तंबाकू खाते हैं, तो उनसे भी ज़्यादा आपको खांसी होती है, वो भी सूखी खांसी देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, उसमें ये प्रोवोकॉफ काफ़ी अच्छा मदद करता है, अच्छा काम करता है। खास करके दोस्तों, ये मैनुअली जो कफ सिरप है ये सूखी खांसी के लिए बनाया जाता है। फ्रेंड्स, इसकी बात की जाए तो सर्दी खांसी जुकाम में अच्छा काम करता है। फ्रेंड्स, कुछ लोगों को खांसी बार बार होने से गले में जलन महसूस होता है, गले में रेडिएशन की तरह सुबसुबाने लगता है, गले में जो है खास करके ज़्यादा जलन होता है, गले में खराश हो जाता है, तो फ्रेंड्स उसमें भी ये कफ सिरप बहुत अच्छा मदद करता है। तो फ्रेंड्स, इसकी डोजेस की बात की जाए, इसे कैसे लेना चाहिए, तो फ्रेंड्स अगर ये एडल्ट है आप तो 5 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ज़्यादा खांसी है तो आपको फ्रेंड्स दिन में 3 से 4 बार आप ले सकते हैं। अगर ज़्यादा खांसी नहीं है तो 2 बार ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इस कफ सिरप को बच्चे को आप नहीं देंगे। बच्चा अगर है तो 2 साल से ऊपर के बच्चे को आप ये कफ सिरप इस्तेमाल करवा सकते हैं। फ्रेंड्स, इस कफ सिरप को मेल फीमेल सभी लोग ले सकते हैं। अगर गर्भवती महिलाएं हैं तो फ्रेंड्स गर्भवती महिला को ये कफ सिरप नज़दीकी डॉक्टर या अच्छे डॉक्टर से संपर्क में या सलाह मशवरा लेकर के ही गर्भवती महिला को ये कफ सिरप दिलाएं। फ्रेंड्स, इस कफ सिरप से कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जैसे कि इस कफ सिरप को पीने से फ्रेंड्स आपका पेट खराब ज़्यादा हो सकता है, या आपको ज़्यादा नींद लगेगी। ज़्यादा करके यही 2 साइड इफ़ेक्ट होते हैं। फ्रेंड्स, ये कफ सिरप जो है आपको लंबे समय तक नहीं लेना है। अगर आपको खांसी कम है तो कम समय तक लेना है। जब खांसी आराम हो जाए तो इस कफ सिरप का इस्तेमाल बंद कर दें। फ्रेंड्स, अगर बात की जाए इस कफ सिरप को खाने के बाद या खाने से पहले भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस कफ सिरप को कुछ सावधानियां बरतें। इस कफ सिरप को बच्चे से दूर रखें, और इस कफ सिरप को पीने के बाद लेने के बाद आप यात्रा ना करें, क्योंकि इस कफ सिरप में क्लोरोफेन मिला होता है। फ्रेंड्स, इसमें नींद ज़्यादा आती है, तो कहीं सफ़र ना करेंगे। बस इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। अगर प्रोवोकॉफ डीएक्स की वीडियो
अगर जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने यार फ्रेंड्स के पास शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, नमस्कार।